अस्सलाम वालेकुम। ये मैंने लगाई थी दिसंबर के एंड पे जो है ना, ब्लू मंट ब्लू म्यूट ब्यूटी ब्लू म्यूट ब्यूटी शायद मैं नाम ठीक ले रहा हूँ। ये थोड़ा सा मुश्किल सा नाम है, लेकिन ये मुझे मेरे भाई कुरैशी साहब ने भेजी थी। तो ये बिल्कुल मतलब छोटी छोटी सी ना, सबसे छोटी छोटी ये दो कटिंग सी थी मेरे पास। तो ये मैं लगा नहीं सकता था क्योंकि लगाने जोगी थी नहीं ये। तो मेरा फिर यही था कि मैं इनको ग्राफ्ट कर दूंगा। तो ये मैंने पुलमाता के ऊपर ग्राफ्ट की थी, पुलमाता के ऊपर। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह ये दोनों चल गई हैं। बाकी भी मैंने लगाई हुई हैं। अब ये वाली जो वैरायटी है इसका मुझे नाम नहीं पता, क्योंकि ये वैरायटी सऊदीया से आई है। सऊदीया में हमारे एक रिलेटिव हैं, तो वो लेके आए थे, तो ये उनसे मैंने ली है। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह इसकी भी तकरीबन 99% चांसेस हैं कि चलेगी। बाकी भी जो हैं वो इसी तरह ही हैं कुछ, लेकिन नाम मुझे कम ही पता है क्योंकि कटिंग्स मैंने मंगवाई थी तो लगा तो दी हैं। लेकिन हाँ, ये जो है ये बनू फेक है, लेकिन इसका अभी तक फ़िलहाल कोई चांस नहीं लग रहा मुझे। और ये इसका मुझे बड़ा था, मैंने कहा यार ये चल जाएगी, क्योंकि बनू फेक की मुझे हाँ हमेशा कटिंग में लगाता हूँ, लेकिन मेरे पास पौधा नहीं होता है इसका। तो इस बार मेरा मूड था मैंने कटिंग लगाऊँ, लेकिन देखें अल्लाह खैर करे। तो इंशाल्लाह इनकी प्रोग्रेस होगी तो आपके साथ शेयर करूँगा इंशाल्लाह। नेक्स्ट जो है फिर आप दोबारा मुलाकात होगी जब जिनकी प्रोग्रेस होगी। तो अल्लाह हाफिज़।